हमारे पास एक और शेप शिफ्टर पजल आ गया स्पेशल, स्क्वायर वन क्यूब इसको कहते हैं। यहाँ पे भी आप देखते हैं SQ1 लिखा, स्क्वायर वन क्यूब, और ये यूमो कंपनी की तरफ से MD लिखा है यहाँ पे, स्क्वायर वन 6+ एजिस, ठीक है, MM सन्स की तरफ से, और PK आ रहा है, मतलब प्राइस इसकी है 650 रुपीज़। और यहाँ पे ये बना हुआ है स्क्वायर वन, यहाँ पर लाइन आई है, बॉन्डिंग है, चौकिंग है, स्मॉल पॉट्स नॉट फॉर चिल्ड्रन, से ज़्यादा बात किए बगैर इसका बॉक्स गैस अभी तक मैंने भी नहीं खोल के देखा, ठीक है, लाए थे तो मैंने वहाँ पे भी नहीं देखा, अभी जल्दी से इसका बॉक्स। ये इसके साथ एक मैनुअल इंस्ट्रक्शन है, और इसका मैनुअल इंस्ट्रक्शन को तो हम देखेंगे नहीं, इसको हम बंद कर देते हैं, और बंद करके इसमें रख के फजूल इसको हम पीछे रख देते हैं, और हम आते हैं क्यूब की तरफ। और क्यूब सामने से तो इस तरह फ्लावर सा लगता है, मतलब यहाँ पे ये स्केच पीसीस और ये कॉर्नर्स, और यहाँ पे हॉल है, और यहाँ पे ये जो सी लेयर है ना, मिडल लेयर, ये वाली साइड सेम है ये भी, और इधर एक छोटा सा मतलब यहाँ पे है जिससे ये घूम सकती है लेयर, और जिसकी मदद से हम इसको शेप दे बाद में ये और येलो साइड की ज़रा फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको टर्न करते हैं। राइट, टर्निंग मतलब बहुत ज़्यादा स्मूथ है, जिस हिसाब से इसका मैकेनिज्म बनाना मुश्किल है ना, उस हिसाब से बहुत स्मूथ इसकी टर्निंग है, और अब हम ज़रा कुछ बनाते हैं, इसको मैंने एक वीडियो में देखा था कैसे ही बनाते हैं, ऐसे ही था शायद, कुछ मैंने बनाया था, ये तो मतलब साइड सॉल्व, और ये जो सा लेयर मतलब काफ़ी इंटरेस्टिंग पजल है, शेप शिफ्ट भी करती है, बहुत अच्छी शेप शिफ्टर, मतलब मेरा दिमाग घुमा देती है सारा। तो बिना टाइम वेस्ट इसको स्क्रैम्बल कर देते हैं, और स्क्रैम्बल करते हैं इसको, और फिर हम एक वीडियो में इसको बिना कोई भी मतलब किसी भी हेल्प के बगैर इसको सॉल्व करने की कोशिश करेंगे, तो जल्दी से इसको स्क्रैम्बल करते हैं। समझ भी नहीं लग रही इसको कैसे स्क्रैम्बल करेंगे, और बस इधर से मैं टर्न होगा क्या, कोई इसने क्या शेप ले ली है, मुझे दिल को देख के हो रहा है कि मैं इसको सॉल्व कैसे करूँगा, बट आपके लिए हमने इसको स्क्रैम्बल और गलत था वैसे तो, लेकिन हम और जैसे लेयर बना के करना पड़ता है, मतलब ये लेयर बनी है, अब इसकी ये हो गया, अब यहाँ से हमें लेयर ढूंढनी पड़ेगी, अब नई लेयर, ये लेयर बन रही है, अब यहाँ से टर्न होगा, मतलब अब हमें कल पीस मैच करने पड़ेंगे, लेयर बनी है, यहाँ से टर्न हो जाएगी, इस तरह मतलब काफ़ी अच्छा सा स्क्रैम्बल हो गया है, और जल्दी से इसका सॉल्विंग के साथ आते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, थैंक्स सो मच फॉर वॉचिंग, बाय।